दोस्तों, आज हम ये वॉशिंग मशीन की मोटर है, इसकी कंटिन्यूटी चेक करना चाहते हैं कि ये मोटर सही है या नहीं। हम अपने मल्टीमीटर की नोब कर कंटिन्यूटी पर लाते हैं। मल्टीमीटर की नोब को ये ऐसे बोलनी चाहिए दोस्तों। अब हम इसका कोई सा भी एक वायर लेंगे और दूसरा वायर लेंगे, फिर उस पर पकड़ेंगे। ये देखो, यानी कि बजर नहीं बज रहा दोस्तों, यानी कि ये मोटर की शॉर्ट वाइंडिंग है। कहीं ना कहीं इसकी मोटर की वाइंडिंग शॉर्ट है। अब हम दूसरे पे देखते हैं। ये देखो दोस्तों, ये कहीं ना कहीं इसकी वाइंडिंग शॉर्ट है, नई अर्थ बता रहा, यानी कि दोस्तों ये इसकी मोटर ये खराब है। थैंक यू दोस्तों।